नमस्कार। देchu चैनल पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान मौसम के बारे में। अगले 24 घंटे के दौरान कैसा रहेगा राजस्थान क्षेत्र का मौसम। तो राजस्थान में आज आज से काफ़ी मौसम में बदलाव देखने मिलेगा। उत्तर पूर्वी जिलों से काफ़ी मौसम में करवट ले सकता है और कहीं कहीं हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश है अगले 24 घंटों के दौरान उत्तर पूर्वी जिलों में देखने को मिलेगी। सबसे ज़्यादा उदयपुर संभाग के क्षेत्र और कोटा संभाग के क्षेत्रों में अगले 24 घंटों के दौरान कहीं कहीं मेघ के साथ हल्की से लगाकर मध्यम बौछारें गिरने की संभावना रहेगी। और पश्चिमी क्षेत्र आते हैं जो जोधपुर संभाग के दक्षिणी क्षेत्र है, जो जाल और सिरीपाली के क्षेत्र में कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी होने की संभावना है। अगले 24 घंटों के दौरान मानसून की तरफ लगभग फिर से दक्षिण होने की संभावना है। आज भी लगभग पंजाब के उत्तर पूर्वी भागों से होते हुए छत्तीसगढ़ और कुछ जो मध्य प्रदेश के क्षेत्र है, उत्तर प्रदेश के क्षेत्र लगभग 30-31 अगस्त के आसपास में लगभग राजस्थान के भागों पर पहुंचने की संभावना रहेगी, जिसके कारण राजस्थान में काफ़ी जगहों पर बारिश बढ़ने की संभावना है। तो सबसे पहले राजस्थान के पश्चिमी जिलों की बात कर लेते हैं। अगले 24 से 48 घंटों के दौरान कैसा रहेगा मौसम। तो पश्चिमी जिलों में अगले 24 घंटों के दौरान ज़्यादातर भागों में बादलों की आवाजाही बढ़ने की संभावना है। यहाँ पर जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, जल और सिरीपाली के क्षेत्र में अगले 24 घंटों के दौरान काफ़ी जगहों पर बादलों की आवाजाही आज काफ़ी देखने को मिल सकती है। और अगले 48 घंटों के बाद में जैसलमेर, जोधपुर के क्षेत्र में भी कहीं कहीं मेघ गिरने से हल्की बौछारें गिरने की संभावना है। लेकिन अगले 48 घंटों के पहले ही इन जिलों में कहीं न कहीं बूंदाबांदी का माहौल भी देखने को मिल सकता है। जो बाड़मेर है, जैसलमेर है, जोधपुर के क्षेत्र में इक्का-दुक्का जगहों पर कहीं कहीं मेघ गिरने के साथ हल्की बूंदाबांदी का माहौल देखने को मिल सकता है। और जालौर और सिरीपाली के क्षेत्र में अगले 24 घंटों के दौरान कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी भी देखने को मिल सकती है। लेकिन अगले 48 घंटों के बाद में पाली, जालौर, सिरी, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर के भागों में काफ़ी जगहों पर मेघ गिरने के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। और 31 अगस्त के आसपास में जोधपुर हैं, जैसलमेर हैं, बाड़मेर हैं, जालौर, सिरीपाली के काफ़ी क्षेत्रों में कहीं कहीं मेघ गिरने के साथ मध्यम से लगाकर एक दो जगहों पर तेज़ बारिश होने की संभावना है। पश्चिमी दक्षिण पश्चिमी जिलों में सबसे ज़्यादा बारिश का दायरा है जो कि पाली जिले के क्षेत्र हैं और जालौर, बाड़मेर, जोधपुर के जो दक्षिण पूर्व क्षेत्र आते हैं उन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश का दौर देखने को मिल सकता है। ज़्यादातर भागों में खंड बारिश होगी। अगर जैसलमेर की बात करें, जैसलमेर खासकर जो उत्तर पश्चिम दक्षिण पश्चिम क्षेत्र आते हैं, जो बाड़मेर, जैसे जैसलमेर के सटे हुए क्षेत्र है, जैसलमेर पाकिस्तान के सटे हुए, इन क्षेत्रों में अगले 48 घंटों के बाद में कहीं कहीं मेघ गिरने से मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश का दौर देखने को मिलेगा। उसके बाद बात करते हैं दक्षिण पूर्व जिलों के। दक्षिण पूर्व जिलों में अगले 24 घंटों के दौरान खासकर उदयपुर संभाग के क्षेत्र है, कोटा संभाग के क्षेत्र में कहीं कहीं मेघ गिरने के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। यहाँ पर बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ के आसपास क्षेत्रों में अगले 24 घंटों के दौरान काफ़ी जगहों पर घने बादलों की आवाजाही बढ़ने की संभावना है और मेघ गिरने के साथ हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। खासकर उदयपुर शहर से लगाकर प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद के आसपास क्षेत्र हैं, कुछ डूंगरपुर के क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों में मेघ गिरने के साथ हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी अगले 24 घंटों के दौरान। अगले 24 घंटों के बाद में उदयपुर संभाग के क्षेत्र हैं, उदयपुर संभाग के जो दक्षिणी क्षेत्र आते हैं, प्रतापगढ़ और डूंगरपुर, बांसवाड़ा के क्षेत्रों में भी हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। कोटा संभाग के क्षेत्र हैं, झालावाड़, कोटा, बारां, बूंदी के क्षेत्रों में अगले 24 घंटों के दौरान इन जिलों में काफ़ी जगहों पर हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। हालांकि अगले 48 से 72 घंटों के दौरान इन जिलों में काफ़ी जगहों पर बारिश पड़ने की संभावना रहेगी और मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश का दौर है। तो झालावाड़ है, कोटा है, बारां है, बूंदी के आसपास क्षेत्र है, भीलवाड़ा है, राजसमंद के क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर देखने को मिलेगी। उसके बाद बात करते हैं उत्तर पूर्व जिलों की। उत्तर पूर्व जिलों में अगले 24 घंटों के दौरान खासकर मौसम ज़्यादातर क्षेत्रों में घने बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा। यहाँ पर जयपुर, अजमेर, नागौर के क्षेत्र हैं, टोंक है, सोहमतपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, दौसा, अलवर, झुंझुनू, सीकर, चूरू के क्षेत्रों में अगले 24 घंटों के दौरान ज़्यादातर भागों में लगभग मौसम बादलों की आवाजाही के बीच में शुष्क रहेगा। हालांकि कुछ जयपुर के क्षेत्र हैं, दौसा, करौली, धौलपुर के क्षेत्र है, सोहमतपुर के क्षेत्र हैं, टोंक के क्षेत्र हैं, इन जिलों में कहीं कहीं हल्की मेघ गिरने के साथ बहुत सारे गिरने की संभावना रहेगी अगले 24 घंटों के दौरान। अगले 24 घंटों के बाद में इन जिलों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर एक दो जगहों पर काफ़ी तेज बारिश भी देखने को मिल सकती है। लेकिन 1 सितंबर के आसपास में इन जिलों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर जयपुर संभाग के क्षेत्र है, भरतपुर संभाग के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर देखने को मिलेगा।
उसके बाद बात करते हैं उत्तर पश्चिम जिलों में। उत्तर पश्चिम जिलों में अगले 24 घंटों के दौरान खासकर ज़्यादातर मौसम बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा। यहाँ पर बीकानेर संभाग के क्षेत्र में गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू, नागौर के क्षेत्र में अगले 24 घंटों के दौरान काफ़ी जगहों पर बादलों की आवाजाही देखने को मिल सकती है। यहाँ पर सक्रिय WD का असर गंगानगर, हनुमानगढ़ के क्षेत्र में अगले 24 घंटों के दौरान प्रभाव देखने को मिलेगा। खासकर गंगानगर, हनुमानगढ़ के उत्तरी क्षेत्र में कहीं की हल्की बौछारें गिरने की संभावना है। खासकर बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा। लेकिन अगले 48 से 72 घंटों के दौरान गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। 31 अगस्त से लगाकर 2 सितंबर के बीच में गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर में कहीं कहीं मेघ गिरने के साथ हल्की से लगाकर मध्यम बौछारें गिरने की संभावना है। हालांकि 2 से लगाकर 3 सितंबर के बीच में गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर के कई भागों में मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना बन रही है। तो ऐसा रहेगा अगले 24 घंटों के दौरान राजस्थान क्षेत्र का मौसम। जय हिंद, जय भारत।